मैं पाकिस्तान का शहरी पाकिस्तान का मालिक हूँ। ये जमीन ये लोग मेरे हैं। इसके हुक्मरान मेरे मुकर्रर करदा और मुझे जवाब दे। मैं अहद करता हूँ कि मैं हर उस शख्स या इदारा वा अंदरूनी या बैरूनी जो इस मुल्क के खिलाफ काम करेगा या इसके कानून को तोड़ेगा उसके खिलाफ बिला बिरादरी जबान और मजहब की तमीज के